दीपक, आज सर एक्सप्रेसवे के लिए अगर हम बात करते हैं, नोएडा एक्सप्रेसवे की मार्केट के अगर हम बात करते हैं, और एक अच्छी स्टेज पर हम काम कर रहे हैं नोएडा एक्सप्रेसवे के ऊपर, और एक अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं जो आज के डेट में आ चुके हैं एक्सप्रेसवे पे, जो एक बायर के लिए हेल्पफुल है, ग्रोथ के लिए हेल्पफुल है, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हेल्पफुल है, जो एक अच्छे सेगमेंट पर हम काम कर सकते हैं। आज एक्सप्रेसवे की क्वालिटी काफी इंप्रूव है, एज यू नो एटीएस बिल्डर द फर्स्ट प्रोजेक्ट दे आर कमिंग अप विद द नेम ऑफ एटीएस विलेज at the rate of 2200 square feet, but in the today's rate is 12,500. It's all depend on the builder repo, builder constructions, और क्या वो लाकर देकर दे रहा है client के ऊपर, वो एक बड़ा matter करता है। तो Noida Expressway की अगर मैं बात करूँ, is a very good concept on Noida Expressway. It is well planned right now, and the metro is also coming up within the next 3 to 4 months. So it's a very good concept to develop and to invest and for the end user. Okay, so we have the first query coming up, Pranjal, and which is from Udit, who is saying, I'm new in property investments in Noida. What would be safe and sound approach to invest in Noida? Sir, first we know the budget. The client budget ke lekar chal raha. If the client is having budget of 30 to 35 lakhs, they only invest in sector greater Noida West and sector 1. In which the property starts from 30 to 35 lakhs bare minimum with a reputed builder. And if they are having budget of more than 50 lakh rupees today's, but they invest only 10 to 15 lakh, so he or she goes to sector 150, which is the best sector right now in Noida Expressway. Okay, so Pranjal, when we talk about market in Delhi NCR, how is Noida performing in comparison to Delhi and Gurgaon? Sir, there is no difference. Agar main baat karun Noida aur Gurgaon ke andar, Gurgaon se zyada development hai aur Noida ke andar metro connectivity, infrastructure bahut acche se develop kiya gaya hai, well planned hai. But in comparison to Delhi and Gurgaon, Noida is more developed and the first square feet rate for the investor and user and end user both are very well in Noida. But in Gurgaon there is a minimum 90 lakhs 2 BHK starts. So it's very quite high for the normal middle category clients, and you know ki zyada par client aaj ki date mein bahut 70-80,000 rupees ki salary pe kaam kar rahe hain, aur 190 lakh ki property khareedna thoda higher side ho jata hai. So development basically Noida ke andar zyada hai, pichle last 3 to 4 years ke andar Noida development zyada acha hua hai as comparison to metro. Metro is bahut helpful tool hai jo clients ko apni taraf attract karti hai. और सबसे बड़ी चीज दिल्ली का मोस्ट आज डेवलपमेंट है नहीं, क्योंकि वो ऑलरेडी ओल्ड डेवलपमेंट हो चुकी है, तो आज वहाँ पर कुछ भी डेवलप करना या तो कॉस्ट बहुत हाई जाएगी, या तो फिर डीएलएफ की तरफ हम जाएंगे तो स्टार्ट फ्रॉम 10 टू 11 सीआर. सो द इन्वेस्टमेंट गोज टू इन नोएडा इज वेल. नोएडा ही सबसे ज्यादा आज डेट में उठ भी रहा है मार्केट, और जब से एक एयरपोर्ट की न्यूज आई है जो क्लैरिटी पे है पूरी 100%, उससे बहुत अच्छा बूम आ जाएगा नोएडा के लिए. ओके, so we have next query coming in from Naveen, who says, hi, what will be the rent for 1 BHK studio apartment area 450 square feet approximately, fully furnished with car parking space in Noida? This is the one, only one project is there on Noida Expressway. It's a super tech eco city. Its sector is in sector 137, is behind at one tower jo ek commercial tower hai, bahut acha Noida Expressway pe. उसकी बैक साइड में सोसाइटी आती है सुपर टी टू स्ट्रीट के नाम से. दे आर हैविंग स्टूडियो अपार्टमेंट ऑफ 550 टू 600 स्क्वायर फीट एरिया, एंड बेसिकली इट्स फ्रॉम 1 BHK इज वन रूम सेट, जिसके अंदर एक वॉशरूम सेपरेट होता है, एक छोटी सी किचन होती है यूटिलिटीज के साथ, एंड सेकंड थोड़ी सी आपकी दो सोफा और चेयर की जगह होती है. जो वेल डेवलप्ड है एरिया, कार पार्किंग की स्पेस भी मिल जाती है और फुली फंक्शनल है. उसके अंदर आपको माइक्रोवेव एंड ऑल जितनी भी जरूरत की चीजें हैं वो सारी मिल जाती हैं. And the cost is around 11,000 rupees per month for the one bedroom site. That's very typical for the clients who don't have a family or right now bachelors ke liye ya working class ke liye bahut useful hai one bedroom ke liye. So we should go for the super bedroom city. Okay, so since we are talking about Noida Expressway, you know, we have three sections of upcoming development area in Noida, which is Greater Noida West, then Noida Expressway, and then Yamuna Expressway. How is Noida Expressway as an investment option in comparison to other options in Noida? Sir, Noida Expressway ke agar main baat karta hu, only 150 sector is left for the investment point of view. There is no another sector which was developed or which will be developed after some time. Only by a sector 150 having a space of 600 acres
in which they are coming up only 30,000 apartments. Whereas in extension, in 600 acres, they are having 2 lakh apartments out there. So it's a huge difference when we compare with the Greater Noida West and Noida Expressway or Yamuna Expressway. Yamuna Expressway, they are also a good option for investment, but it takes time of across 8 to 10 years from now. So it's a good investment right now. It's Noida Expressway if client having budget of more than 50 lakh. But if client having 30 to 35 lakh, there's some options. Is a very good reputable builder. They are in Greater Noida West Sector 1, like ATS, like ACE. They are coming up with a good option for the end user market and for the investment point of view. The budget size is approximately 30 to 35 lakh rupees minimum for the Greater Noida West and 50 to 55 lakh rupees for the Noida Expressway in Sector 1. Okay. So, Pranjal, when a consumer is looking to invest in Noida Expressway, what are the pointers that you would like to suggest a real estate buyer that he should keep in mind before making a purchase along Noida Expressway? So, hardly 3 factors which depend when you purchase any flat in any society. First, the developer. As the developer, kya bana chuka hai? What's the degree are there? Uska development, wo depend karta hai kis cheez ki registry kya hai chuki hai. Registry kitni open ho chuki hai. कितने लोग ऑलरेडी शिफ्ट हो चुके हैं उसकी सोसाइटीज के अंदर. वो एक बहुत बड़ा मेजर फैक्टर है जो किसी भी इन्वेस्टर के लिए यूजफुल है. सेकंड, कंस्ट्रक्शन क्या कर रहा है. टोटली आज ब्रिक्स की अगर मैं बात करता हूँ, ब्रिक्स आज मार्केट से जा चुका है. टोटली आज जो कॉन्सेप्ट चल रहा है वो टोटली चल रहा है आपका माई वन शटरिंग के नाम से. तो माई वन शटरिंग इस तरह ब्लॉक जो एक ब्लॉक्स बने बनाए आते हैं और शिफ्ट होते चले जाते हैं. लाइक दुबई में और मुंबई में जो कंस्ट्रक्शन होती है उसमें ऑटोमेटिक ब्लॉक्स आता है कि ऊपर रखते उस बिल्डिंग को कंप्लीट कर लेते हैं. लेस टाइम कंज्यूमिंग, लेस इलेक्ट्रिसिटी की कंज्यूमिंग, लेस वाटर कंज्यूमिंग, बहुत अच्छी चीजें हैं कि डेवलपमेंट जल्दी होती है, रिलायबल होती है और बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती है. बेसिकली आरसी कॉन्क्रीट से यूज किया जाता है. तो मैं बायर को सजेस्ट करूंगा कि वो कंस्ट्रक्शन की तरफ जाए कि वो कौन सी यूज कर रहे हैं शटरिंग, कौन सी माइवन शटरिंग यूज कर रहे हैं, कौन सी ब्रिक यूज कर रहे हैं पहला, क्योंकि वो ज्यादा टेक्निकल में नहीं जा सकते. वो सिर्फ और सिर्फ एक ऊपर की चीजें सिखा सकते हैं कि माना जाए. सेकंड, बिल्डर की पीछे की हिस्ट्री क्या रहती है, क्या डिलीवर कर चुका है, क्या वो करना चाहता है, व्हाट्स देयर प्लान, व्हाट्स द अंडर. थर्ड पॉइंट इज रेरा, कि वो रेरा में किस टावर को किस पोजिशन डेट पर रिकवर करके दे. लाइक आज अगर मैं 2020 डालता हूँ तो क्या 20 तक किस टावर की पोजिशन हो जाएगी या नहीं हो जाएगी. एंड द फोर्थ एंड द लास्ट इज पेमेंट प्लान, कितना मैं अमाउंट को इन्वेस्ट कर रहा हूँ फ्रॉम द एंड यूज और द इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू, कि मेरा अमाउंट जो है वो कितना जा रहा है. वो एक बहुत बड़ा मैटर है किसी भी इन्वेस्टर के बायर के लिए कि मैं कितना अमाउंट इन्वेस्ट कर रहा हूँ. तो मैं ये चीज को सजेस्ट करूंगा कि वो पहले देखे क्लाइंट बिल्डर के उसके पॉइंट पे. Pranjal, we lost you when you were speaking your last point. Can you repeat that last point for the viewers? Like कि उसकी रजिस्ट्री ओपन हुई या नहीं हुई है, जो लास्ट डेवलपिंग वो कर चुका है उसके अंदर कितनी रजिस्ट्री हो चुकी है, ओपन हो चुकी है. सेकंड, उसका पॉइंट आज की डेट में वो क्या डेवलप करना चाहता है, कितने टाइम में करना चाहता है, कि उसकी रजिस्ट्री के बाद जैसे मैं पोजीशन डेट डालता हूं 2021, तो 21 के अंदर मेरे उस टावर की पोजीशन हो जाएगी या नहीं हो जाएगी. एंड द थर्ड पॉइंट द लास्ट इज पेमेंट प्लान, कितना मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं डेवलपर के नाम पे और कितने टाइम में वो मुझे डिलीवरी. So it's the main concern ki wo in the pointers to do before any development or future any investment. Okay. So Pranjal, when a real estate buyer is making an investment and purchase in real estate industry, broker and channel partners make and play an important role in those decisions. So how should a consumer choose and finalize his broker for his property deal? What will you suggest? What tips will you give to those consumers? सर, मैं इसमें कस्टमर्स को थोड़ा सा ये कहना चाहूंगा कि उसको ट्रस्ट करना पड़ता है. लाइक इफ मेरे को एक प्रॉपर्टी फाइंड आउट करनी है अपनी, तो मैं किसी एक डेवलपर के पास जाऊंगा तो वो मुझे अपने प्रोडक्ट को अच्छा ही बताएगा. वो कभी भी नेगेटिव नहीं कर सकता. मैं अब ऐसा नहीं कि मैं अकेला ट्रस्ट डेवलपर के पास जाकर उसकी प्रॉपर्टी कॉस्ट को ले आऊंगा. तो मेरे को एक ब्रोकर या एक चैनल पार्टनर की हेल्प लेनी पड़ेगी, मुझे उसकी हिस्ट्री चेक करनी पड़ेगी कि वो किस प्रोडक्ट को बेच रहा है, अब तक किस प्रोडक्ट को बेच चुका है और आज जो वो बेच रहे हैं वो कितना रिलायबल है, उसकी पिक्स कैसी है, उसका काम करने का पिक्स कैसा है, तरीका कैसा है काम करने का, सर्विसेज कितनी दे रहा है. और वो मेरे को जो गाइड कर रहा है वो 8 to 10 डेवलपर्स के बीच में गाइड कर रहा है.
ये अच्छा है ये बुरा है ये अच्छा है ये बुरा है, बट मैं अगर सिंगल डायरेक्टली डेवलपर के पास जाता हूँ तो ऑल आर हैविंग सेम माइंड कि मेरा प्रोडक्ट बाकी प्रोडक्ट से अच्छा है. तो मैं यहाँ पर यही कह सकता हूँ कि इसको एक हेल्प लेनी जरूरी है चैनल पार्टनर से कि मैं किस प्रोडक्ट को खरीद रहा हूँ और उसका कंपेरिजन क्या है अलग प्रोडक्ट से. Why Tata is so costly than Ace? Why Ace have a good brand? Why ATS has a good DPV? Differentiate अच्छा कर पाता है channel partner और वो उसकी problems को समझ पाता है कि वो कितना पैसा लगाना चाहता है. तो इस चीज के लिए वो थोड़ा flexible होता है options देने के लिए. Okay. So we have another query coming up from Ashish who says I need a 2 BHK apartment in a prime society on Noida, Greater Noida Expressway with maximum budget of 40 lakhs all inclusive with availability of ready to move or possession within 1 year. Could you please suggest me some options? In 40 lakhs there is a very quite low budget. Agar main 40 lakhs ki baat karta hu expressway ke andar zyada options nahi milenge unko kyunki aaj jo sector hai wo thoda prime hai. बेसिकली सारे डेवलपर्स ने 3 BHK की तरफ ज्यादा फोकस किया है क्योंकि एक अच्छा क्लाइंटेल वहां पर रह रहा है, अच्छी सेगमेंट के लोग वहां पर रहेंगे. तो वहां पर 2 बेडरूम अगर मैं बात करता हूँ, जेपी का एक कॉस्मोस अभी डिलीवर हो चुका है उनका, तो वहां पर 40-45 लाख रुपीज में 2 बेडरूम पे रीसेल में ऑप्शन आते हैं. बट फ्रेश प्रॉपर्टी से अगर बात करूंगा देयर इज नॉट अ सिंगल ऑप्शन अवेलेबल ऑन नोएडा एक्सप्रेसवे एट द कॉस्ट ऑफ 40-45 लाख हैविंग अ बजट ऑफ मिनिमम 55-60 लाख. ओके ओके. So we have Nick who says my relative has a villa in Paramount Gold Forest, Greater Noida. He wants to sell it. After GST, should he wait for good price or is it the right time to sell if he gets fairly okay price? Okay. When we compare for the villas, hardly 1-2% area will be developed for in terms of villas. As market ke andar villas available nahi. Hardly 2 or 3 societies has coming up with the villas like Godrej. It starts from 1.35 crore, which is also in Greater Noida. So आज मैं कुछ मेरा सजेशन यही होगा कि वो थोड़ा सा टाइम वेट करें. मेट्रो ऑपरेशनल हो जाएगी पैरामाउंट के पास, तो उससे बहुत हेल्प हो जाएगा उनको, उसके रेट्स थोड़े इंक्रीज हो जाएंगे और कोई ज्यादा ऑप्शन नहीं है. जो विला का बायर होता है वो विला में ही जाता है, तो उसके पास ऑप्शन नहीं है. हार्डली दे गो विद गोल्डेज, सेकेंड ऑप्शन इज पैरामाउंट गोल्ड फॉरेस्ट एंड थर्ड इज हेमिस्फीयर. 3 ऑप्शन है जो विलास के लिए काम कर रहे हैं, बाकी वहाँ पर ऑप्शन नहीं है. पूरे इवन नोएडा के अंदर ऑप्शंस नहीं है. जो नोएडा एक्सप्रेसवे पे जेपी विस्टॉन का विला 4-5 crore से स्टार्ट होता है, ग्रीन्स का विला 4-5 crore से स्टार्ट होता है, तो आज उसके पास ऑप्शंस नहीं है. वो उसको होल्ड करें, उनको बेनिफिट जरूर देगा इन फ्यूचर क्योंकि वो पेमेंट कर चुके हैं, तो वो वेट कर सकते हैं. सो प्रांजल, when talking about Greater Noida and Noida Greater Noida Expressway, how is this market for a consumer who is looking to invest his money into a property, and what would be the return on investment in coming years there? Sir, main investment ki baat karta hu sabse pehle ki meri investment lag kitni rahi hai. Aaj they are coming up with the very flexible payment plans, like when you want to purchase a flat in the budget of 50-60 lakhs, you hardly invest only 30% of the amount. You hardly invest 10% of the booking amount, and rest till offer of possession you hardly pay a single penny to the developer. As developer ki majboori hai usko deliver karna, to wo subvention jo ab se uske payment plan se wo flexible lekar aa raha hai, wo aapki eligibility ko use kar leta hai, wo usko EMIs bhi khud pay karta hai subvention ke andar. Tata ke andar bhi subvention aa chuka hai, aaj Ace ke andar bhi nahi hai, Samriddhi ke andar aa chuka hai 150 ke andar, to wo helpful hai client ko khareedne ke liye. आज की इन्वेस्टमेंट अगर मैं बोलता हूँ हार्डली 10% होती है 50-60 प्रोजेक्ट में 5 लाख रुपीज, और मैं रिटर्न की बात करता हूँ और मेरा बेयर मिनिमम अगर मैं रिटर्न करता हूँ 500 रुपीज ऑन दी बेस्ट सिनेरियो, तो मैं आज 5 लाख रुपए लगाकर आज के पोजिशन पे अगर मेरे 2.5 लाख रुपए करते हैं तो मेरा 7.5 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट हो गया. तो आज मैंने पे किया, आज मैंने कुछ भी नहीं किया. आज मैंने 5 लाख रुपीस हार्डली पे करे और 7,50,000 रुपीस मेरे आज के खड़े हो गए. ओके. सो प्रांजल, दिस इज अबाउट द इन्वेस्टमेंट सीन, एंड हाउ अबाउट रेंटल सीन इन नोएडा एक्सप्रेसवे? हाउ इज द रेंटल इंडस्ट्री गोइंग ऑन, यू नो, इफ समवन इन्वेस्ट इन नोएडा एक्सप्रेस अलोंग नाउ नोएडा एक्सप्रेसवे इन ऑर्डर टू, यू नो, हैव अ गुड इनकम ऑफ रेंटल? सर, आज अगर मैं बात करूं नोएडा एक्सप्रेसवे पे 2 बेडरूम इज 2 बेडरूम और 2 BHK starts from 15,000 bare minimum. Ek achhi society ke andar I also live in on Noida Expressway. So I pay 60,000 rupees rent for 2 bedroom apartment.
तो अच्छा है, रिटर्न अच्छा है एज कम्पेयर टू ग्रेटर नोएडा वेस्ट और दी अदर सेक्टर्स। रिटर्न्स अच्छे हैं और रेंट भी बहुत अच्छा है, 15,042 बेडरूम से गुड रेंटल। क्योंकि जो बाय किया हुआ है वो 40 लाख 45 पे किया हुआ है और आज उसकी कॉस्ट 60 लाख रुपीज के आसपास है, तो उसमें रिटर्न हमको अच्छा लगेगा इस चीज का एज पर टू रेंट की मैं बात कर रहा हूँ। We have next query from Subhash Sharma, who says, "What documents are to be checked while making purchase of real estate property, new as well as for resale apartment?" इन रीसेल अपार्टमेंट, मैं रीसेल की बात करता हूँ सर, देयर इज सम एग्रीमेंट इज देयर, इट्स कॉल्ड एज एग्रीमेंट टू सेल, इट्स एटीएस। सो मैं चाहूंगा कि वो एक बार साइन करे एटीएस एग्रीमेंट टू सेल, जिसके अंदर सारी टर्म्स एंड कंडीशंस को मेंशन किया जाता है, व्हाट्स द लॉकिंग प्राइस, व्हाट्स द ट्रांसफर चार्जेस, व्हाट्स द टोकन अमाउंट, द बायर्स नेम, द सेलर्स नेम एंड द चैनल पार्टनर नेम। उसमें तीनों लोग बाउंड हो जाते हैं लीगल वे के अंदर कि मैंने एक प्रॉपर्टी इसमें खरीदी है। If client having loan, so they have NOC from the bank. If client having some due on property, so उसको builder से NOC लेनी पड़ेगी, तभी वो उसको resale कर सकता है। Okay. तो उसको करवा के agreement to sell, builder से cross verify करा कर ही use करें। And here I would suggest, this consumer of ours that in this scenario he must choose his broker wisely, because a broker, a good broker would always suggest good options and good ways to buy a property, and he would be mentioning all the documents he should be, a consumer should be taking care of, and there is, that is where the place where a role of a broker or a channel partner is plays an important role. So next query we have is from Rajinder, who says, "I'm interested to buy an apartment in Noida for residence purpose. Now in Bangalore, we'll move after 2 years, but want to look it, book it now itself. Are there any better options, projects between 40 to 45 lakhs?" I suggest him to invest in sector 150 if they are having a horizon of next 2 years or 3 years. So I want to suggest karunga wo sector 150 ki taraf ek baar dekhe, kuch fixtures shares kare, development ko dekhe. Airport was coming up, agar matlab airport ki aaj aapka aane ke liye bilkul taiyar hai aur 100% clarity aa chuki hai. उसके ऊपर अगर वो जाएंगे तो उनको सेक्टर 150 में हार्डली दे 15 लाख रुपीज और ऑड और 10% ऑफ द बुकिंग अमाउंट एंड रेस्ट ऑफ सुपरस्ट्रक्चर एंड रेस्ट ऑन पोजीशन, तो उनको थोड़ा बेनिफिट मिल जाएगा। आज वो जो पे करेंगे वो हार्डली 20-30% होगा, देन सुपरस्ट्रक्चर पे थोड़ा अमाउंट जाएगा एंड देन पोजीशन पे, तो दे सिक्योर हो जाते हैं। और एक अच्छे डेवलपर्स आज वहां पर आ चुके हैं, टाटा एंड गोदरेज आ चुके हैं, तो वहां पर उनको ट्रस्ट फैक्टर भी मिल जाएगा इफ दे आर गोइंग विद दैट। ओके, so Pranjal, since you are talking about Noida Expressway, let me ask you that, what is affordable on Noida Expressway? Nothing is affordable. Like agar aaj main acha khana khana hai to mujhe ek achhi jagah to kharch karna padega. Already told you ki ek achhi cheez khareedne ke liye ek acha paisa kharch karna padega. Affordable ki main baat karunga sir, they are coming up in Greater Noida West with very good options or Yamuna Expressway in affordable zone, but on Noida Expressway all are premium sectors, all are premium societies with great amenities, with sports amenities. तो वहाँ पर उसका बजट कम से कम 50 से 55 लाख रुपए का चाहिए ही चाहिए। अगर वो वहाँ पर रुकना चाहे, अदरवाइज उसके बाद ऑप्शन ग्रेटर नोएडा वेस्ट में मिलेंगे या फिर अपने एक्सप्रेस वे में। Okay, so since Pranjal, so Pranjal, when a buyer is looking to purchase in Noida Expressway, as you said, the budget should be a minimum of 50 to 55 lakh around. What amenities and facilities he should be looking forward for his in his property, that these minimum facilities he should be given in his property when he makes a purchase of around 50, with a budget of around 50 to 55 lakh? एमिनिटीज की आपने बहुत अच्छी बात बोली है, एमिनिटीज ही मेजर कंसर्न है जो उसको ये बजट लेना पड़ रहा है। आज दे आर हैविंग ओनली 900-850 अपार्टमेंट्स इन 10.5 एकर्स एरिया, सो दे आर हैविंग अ 80% ग्रीन एरिया, सो वाईफाई जोन्स वाज देयर इन पार्क, अ वेरी गुड जिमनाजियम वाज देयर, इज अ स्पोर्ट्स एमिनिटीज वाज देयर। आज कोशिश करते हैं हम कि हर चीज जो है वो उसको अंदर ही मिल जाए सोसाइटी के, उसको ज्यादा भागना ना पड़े। डेली नीड्स की जितनी भी सोसाइटीज होती हैं, डेली नीड्स आपको मिल पाए, आपको जितनी भी यूजफुल चीजें हैं वो आसपास ही मिल पाए, सोसाइटीज के अंदर मिल पाए, आपको सैलून मिल पाए, आपको रेस्टोरेंट मिल पाए अच्छा सा, तो एमिनिटीज का ही पार्ट है। इफ यू हैविंग गैदरिंग, अगर आपको कोई गैदरिंग करनी है 100 से 150 लोगों की, आप वो गैदरिंग आज सोसाइटी के अंदर कर सकते हैं विदाउट एनी कॉस्ट, तो ये एमिनिटीज का एक पार्ट है।
लॉन टेनिस के पार्क एमिनिटीज में आ जाती है आपकी, या जिम्नेजियम आ जाता है, फाइव स्टार होटल्स की लॉबीज बना चुके हैं लोग, तो ये बहुत बेनिफिट देती है क्लाइंट को। एक पॉश एरिया रहता है देखने के लिए, यूज करने के लिए, कि व्हेन रिलेटिव आर कमिंग इनटू योर हाउस, दे सी यार बहुत एमिनिटीज दी हुई है, थ्री टायर सिक्योरिटीज दी हुई है, मेट्रो ऑलरेडी फंक्शनल, जब तक 150 की डिलीवरी होगी नोएडा एक्सप्रेस वे पूरा कम्प्लीट होगा तो मेट्रो ऑलरेडी वर्किंग होगी, एज कम्पेयर टू गुड़गांव एंड नोएडा अदर सेक्टर मेट्रो आ रही है, बट यहाँ डेवलप हो चुकी होगी, तो थोड़ा थोड़ा फैक्टर पड़ता है क्लाइंट को खरीदने से पहले कि वो जहाँ जा रहा है वहाँ डेवलपमेंट हो चुकी है, सो इट्स अ वेरी गुड थिंग कि आज का अमेनिटीज बहुत अच्छी है। Okay, so since you talked about metro along Noida Expressway, and what are other important infrastructure projects, and you know, which makes Noida Expressway a viable investment option? अगर मैं प्रोजेक्ट्स की बात करूंगा, इट्स अगर फर्स्ट नंबर पर अगर हम बात करते हैं, तो टाटा एंड गोदरेज ऑलरेडी कम आ चुके हैं जो एक अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप। Sorry to interrupt you here. I'm talking about infrastructure projects. Yeah. Infrastructure projects की अगर मैं बात करूँगा सर, आज MNCs की अगर मैं बात करता हूँ, अगर गवर्नमेंट उसमें हेल्प करती है, लाइक अच्छी कंपनीज MNCs अगर आपके इस सेक्टर्स में आती हैं, तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में आ जाएंगी। लाइक मेट्रो के अलावा अगर मैं बात करता हूँ, रोड्स आर ऑलरेडी फंक्शनल, दे आर हैविंग सेपरेट सेक्टर रोड्स, दे आर हैविंग सेपरेट सर्विस लिंक एंड द मेन एक्सप्रेस वे विद मोर रेड लाइट एरिया, तो उससे बड़ा बेनिफिट मिलता है इंफ्रास्ट्रक्चर को, जहाँ पे उसको फ्री लाइफ में अपनी यूज कर सकता है और विदाउट एनी डिस्टर्बेंस वो अपने घर तक जा सकता है। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर का पार्ट जो गवर्नमेंट डेवलप कर चुकी है उस सेक्टर्स के अंदर जहाँ हम इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। Okay. Pranjal, when we talk about social infrastructure of that area, I mean hospitals, schools, you know, entertainment zones, how is Noida Expressway in that regard? So a very good thing, agar aaj main baat kar raha hu, all major universities, schools are already functional from last 3 to 4 years. MIT University is functional on Noida Expressway, Genesis School is already functional, DPS is already functional, Mayur International is already functional, after the schools ki baat karu to already functional, university is already Greater Noida mein hum bahut acche us par baithe hue hain, jo pure Noida ki best universities hain, Balotia hai aapki wahan par, Noida University hai, ye already functional hai sir, to aaj wahan par mere ko infrastructure socially develop karne ki zarurat nahi hai, wahan logo ko already kuch cheeze milengi, MNCs achhi dekh ke aani shuru ho chuki hain, input is land was there, तो आज इंफोसिस की लाइन अगर वहां पर है जो नॉर्थ का सबसे बड़ा जोन क्रिएट करेगी, वो अपने आप में एक इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रही है, और ये सोशली भी और मेंटली दिमाग फिजिकल भी क्लाइंट को दिखेगा कि हाँ ये बन चुका है और यहाँ मेरा यूजफुल है रहना। ओके, सो वी हैव नेक्स्ट क्वेरी व्हिच इज फ्रॉम सौरभ, हु इज आस्किंग यू व्हाट आर द ऑप्शंस ऑफ प्लॉट्स ऑन नोएडा एंड ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे। व्हिच ऑप्शंस सर, पार्डन, ऑप्शंस फॉर प्लॉट्स। Plots. So there is another option available in plots. Basically, Noida का जो FAR है उसमें high-rise apartments की ज़्यादा availability है. If he is going for the plots development, so he is going for the Yamuna Expressway. Gaur having a very good society with the name of Gaur Yamuna City. वहाँ पर वो एक plot की development में जा सकते हैं. जहाँ पर 25 lakh rupees से plot की development start जाती है. For the 72 square yard and 90 square yards, minimum size was there. And the villas are there, so वहाँ पर वो यमुना एक्सप्रेस में जा सकते हैं, either greater Noida जा सकते हैं, otherwise कोई option नहीं उनके पास Noida के अंदर, जहाँ पे वो plots की development में जा सकते हैं। Okay, we have next query coming up from Amit, who says which area in NCR is best to invest for maximum ROI, rent and for residential purpose as well. I'm planning to use it for residential purpose after 3 to 4 years. Please do the comparison between Noida Greater Noida Expressway or Noida Extension or Yamuna Expressway. बजट इज द मेजर कंस्ट्रेंट फॉर द इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू। अगर मैं बात करता हूँ कि इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, तो उनका इन्वेस्टमेंट का बजट बहुत कॉन्स्टेंट रहेगा कि उस पर हम कहाँ जा रहे हैं। इफ वी आर गोइंग फॉर द 30 to 35 lakhs बजट, तो दे हैव ओनली वन ऑप्शन टू इन्वेस्ट इन ग्रेटर नोएडा, बट दे आर हैविंग बजट ऑफ मोर देन 50 lakh रुपीज, तो आई सजेस्ट हिम टू इन्वेस्ट इन सेक्टर 150, इट्स अ वेरी ग्रोइंग सेक्टर, इट्स वेरी इमर्जिंग सेक्टर टू इन्वेस्ट, दे आर ऑलरेडी हैविंग 2 or 3 ब्रांड्स आर देयर, तो वहां पर हार्डली दे इन्वेस्ट ओनली 15 lakh रुपीस एंड इज अ ग्रेटर ROI। आज मैं अगर 1000 रुपीस के प्रीमियम में मानता हूं, तो आज उनके 10 lakh रुपीस इन्वेस्टमेंट कर भी 5 से 7 lakh रुपए की इन्वेस्टमेंट का ROI खड़ा है,
तो बहुत अच्छा ऑप्शन है इनके लिए। 115 में मैं एज पार्क में सजेस्ट करूंगा, जो स्टार्ट्स फ्रॉम 15 to 5 lakhs, एंड एज डिवाइनो में उनको सजेस्ट करूंगा 40 ग्रेटर नोएडा वेस्ट। बोथ आर एसबीआई अप्रूव्ड प्रोजेक्ट इज द मेजर कंसर्न एंड दे आर वेरी गुड ऑप्शंस टू इन्वेस्ट। Okay, so Pranjal, we have an interesting query from Manoj Kumar, who has sent us a long query, and I'll read it out. It says, "Hi, I'm buying a property under construction in resale on which the seller hasn't taken loan. So his first query is how I confirm genuineness of broker. 2, how my token money is secured. 3, what documents I can verify during finalizing the deal. 4, who gets own NOC from builder, seller or buyer? Please help." Let's take his queries one by one. His first query was how I confirm genuineness of broker. Genuineness in broker is more important क्योंकि जिससे आप खरीद रहे हैं, जो seller है वो उससे meeting करा चुका है, नहीं करा चुका। जो भी वो token amount handover करते हैं, मैं चाहूँगा कि वो seller को करें, उससे आपके broker की authenticity पता चल जाती है। There is no mismatch of the commitment value and the seller's value. So, वो एक बड़ा matter करेगा कि वो broker से ज़्यादा seller से meeting का pressure करें उनको कि वो meeting कर चुके हैं या नहीं कर चुके हैं और क्या rates decide हुए हैं last week. तो वहाँ पर broker की authenticity पता चल जाती है. The second part of question is how my token money is secured. Token money के लिए सबसे best चीज़ है agreement to sell. It's a one legal term. It's ATS. It's agreement to sell. मैं चाहूँगा कि दोनों parties along with channel partner उसको sign करें, उसको नोटिफाई कराएं गवर्नमेंट से और उसके अंदर मेंशन करते हैं कि आज आपने प्रॉपर्टी इस रेट पर एक्सचेंज करी है, ये इसका रेट है, ये हम आपको देंगे, ये हम आपको दे चुके हैं, तो उससे वो फिजिकली और मेंटली सिक्योर हो जाएंगे कि हाँ मैंने प्रॉपर्टी इतने रुपए में दी, तो वो एग्रीमेंट टू सेल साइन करें फॉर दी दिस पॉइंट ऑफ व्यू। ओके, थर्ड पॉइंट इज व्हाट डॉक्यूमेंट्स आई कैन वेरीफाई ड्यूरिंग फाइनलाइजिंग द डील। ड्यूरिंग फाइनलाइजिंग द डील ही हैविंग द एनओसी from the bank, if they are having like token loan, अगर वो loan दे चुके हैं तो उसकी NOC provide करें और जिस builder से उन्होंने property खरीदी है उसकी NOC provide करें कि उनके पास कोई dues ना हो, तो उससे आप cross check कर पाएंगे कि आपने जो deal करी है वो बिल्कुल ठीक है या नहीं। Okay, and fourth part is who gets NOC from builder, seller or buyer? NOC को आपको आज buyer की जगह seller को देनी होगी, क्योंकि seller ही NOC buyer को देगा कि मेरे dues सारे clear हैं, अब आप मेरी property खरीद सकते हैं। Okay. The next question I'm having for you, Pranjal, is an important question for, you know, almost all Noida investors. There are a lot of stuck projects and stalled projects in Noida. So what is your opinion on those projects, how they are going ahead and how, you know, the future of those projects in Noida is currently? Very good question, Deepak. ये हमारे market की बहुत अच्छी news है। अगर मैं स्टक प्रोजेक्ट की बात करता हूँ, आम्रपाली इज वन ऑफ देम, जेपी इज वन ऑफ देम। आज आम्रपाली की अगर मैं बात करता हूँ, दे आर हैविंग 175 टावर्स हु आर स्टक इन ग्रेटर नोएडा वेस्ट विद अ हैविंग 32,000 फ्लैट्स इन्वेंटरी जो अभी तक डिलीवरी नहीं हुई है। देयर इज वन बिल्डर विद बाय द नेम ऑफ गैलेक्सी ग्रुप एंड द ओनर्स एम्प्टी नेम इज प्रदीप अग्रवाल। Second, JP is the major thing. अगर मैं नोएडा की मार्केट की बात करता हूँ, JP एक थोड़ा अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट प्ले रोल कर चुका है, आज उसका क्लियर होना बहुत जरूरी है फॉर द इन्वेस्टर्स एंड द एंड यूजर मार्केट। सो दे आर इंक्रीज आवर प्रोजेक्ट प्रोडक्टिविटी, जितना वो डिलीवर कर सकते हैं वो विद इन 6 months को करेंगे, अदरवाइज एक और सेकेंड प्लेयर आपको नाम आ जाएगा बहुत जल्दी मार्केट के अंदर विद इन अ मंथ और सो, कि जो एक अच्छा ब्रांड इसको डिलीवरी देगा विद इन अ मंथ, आपको क्लैरिटी आ जाएगी। तो जब ये मेरे दो प्रोजेक्ट्स क्लियर हो जाएंगे तो आपको मार्केट के अंदर पॉजिटिविटी और आएगी। ओके प्रांजल, माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू वुड बी, आर डेवलपर्स अलोंग नोएडा एक्सप्रेसवे विलिंग टू नेगोशिएट विद द बायर, आर दे ऑफरिंग डिस्काउंट्स? नो, लाइक दे हैविंग अ फिक्स्ड स्लैब, लाइक इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द ब्रांड प्रोजेक्ट्स, दे हैव अ ब्रांड एस्टैब्लिश्ड इन द मार्केट, आज उनके पास नेगोशिएशन का स्कोप बहुत मार्केट बड़ा है, दे आर कमिंग अप विद द स्कीम्स लाइक मॉड्यूलर किचन, फ्री कार पार्किंग, फ्री ट्रम मेंबरशिप,
anything, मतलब जो भी वो clients को attract कर सकते हैं, they are not offering the discount on form. आज वो offer करते हैं इसकी, like मैं modular kitchen दे सकता हूँ, या मैं आपको car parking दे सकता हूँ, या मैं आपको एक अच्छा discount offer कर सकता हूँ, but वो on हाथ के on papers है. Otherwise negotiation का scope इसलिए नहीं है, अगर अच्छी चीज लेनी है तो पैसा थोड़ा सा ज्यादा देना पड़ेगा. इसीलिए कि Noida Expressway का market थोड़ा सा different है, अलग project है, अलग sector. So Pranjal, now I'll be taking the last query, and it is from Sanchit Sharma, who is saying, I'm looking for a multi-story apartment in Noida, dimension 3+1, area approximately 2200 to 2400 square feet, ready to move in within 1 year, good decent builder, range is 1 crore rupees. Okay, they are in a very good area. Agar main Noida Expressway ki baat karta hun, I have a good option for him. It's Ace Goldshire in sector 150 as well. अभी टू ही प्रोजेक्ट्स की डिलीवरी हुई है, वन इज एटीएस प्रिस्टीन एंड सेकंड इज एस गोल्डशायर. एटीएस प्रिस्टीन हैविंग बजट ऑफ 6500 रुपीस पर स्क्वायर फीट व्हिच कम्स टू 1.25 सीआर फॉर दिस बजट, एंड एस गोल्डशायर हैविंग बजट ऑफ 5775 लाइक इट्स कम्स टू अप्रोक्स 1 करोड़ 10 लाख रुपीस. रेडी टू मूव इन ऑप्शन विदाउट जीएसटी, सीसी रिसीव्ड एंड रजिस्ट्री वाज ओपन. तो आज अगर वो वहां जाते हैं, यूनिट देखते हैं, 2020-2090 स्क्वायर फीट का आपकी बिल्डिंग है, आज वहां पर वो अपना इन्वेस्ट करके सजेशन ले सकते हैं, आज ही रजिस्ट्री कर सकते हैं, कल आज को भी करते हैं, कल रजिस्ट्री देते हैं. ओके, तो आज वहां पर बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट है. ओके, एक बार वो देखिए. Pranjal, as your concluding remarks of this session, what would you suggest, you know, those 5 tips which you would like to give to consumers, real estate consumers looking for property in Noida? Those 5 tips. 5 tips, main agar baat karunga, first, ki wo ready to move mein rahe. If they are having any trust issue, ki banega ya nahi banega, so wo main chahunga ki pehla tip hai ki wo ready to move mein jaye. They are very good options right now. Jo delivery pe aa chuke hain, aaj paisa de dein, kal registry kara lo. Ya to first is options pe jaye. Second, उस डेवलपर के पास जाएं जिसकी ऑलरेडी डिलीवरी हो चुकी है और अच्छी डिलीवरीज हुई हैं, और उनका जो सेकंड प्रोजेक्ट है वो उससे अच्छा बनकर आएगा, तो वो उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं. तो मैं चाहूंगा कि वो एक डेवलपर की हिस्ट्री चेक कर इन्वेस्ट करें. थर्ड, मैं उनको अगर टिप दूंगा, अगर वो एक्सटेंशन में जा रहे हैं तो ही हैज कंसीडर्ड वन प्रोजेक्ट एज डिवाइनो, स्टार्ट फ्रॉम 31 लाख रुपीज एंड दे हार्डली पे 3 लाख रुपीज इनिशियल एंड रेस्ट ऑन पोजेशन. आज 18 मंथ्स का SBI अप्रूव्ड प्रोजेक्ट में नेगोशिएशंस की भी खत्म हो चुकी है, और SBI अप्रूव्ड होती का चीजें तो उनके लिए क्लैरिटी रहेगी. फोर्थ, मैं उनको Noida Expressway की काउंटिंग दूंगा कि अगर आज वो Expressway पे जाना चाहते हैं तो उनको एक अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल है सेक्टर 150 के अंदर, वो वहाँ इन्वेस्ट करें. वहाँ पे अच्छा इन्वेस्टमेंट है, रिटर्न बहुत अच्छा है, मिनिमम बजट आपका 50-55 लाख रुपए है, और इन्वेस्टमेंट आपके बीच में हार्डली 5 लाख रुपीज 10 लाख रुपीज जाएगा, कैश कम पोजीशन जाएगा, उसमें बिल्डर की थोड़ी मजबूरी होती है. इन द फिफ्थ एंड द लास्ट, नोएडा में इन्वेस्ट करूँ. मैं नोएडा प्रेफर करता हूँ, नोएडा को मैं देखता आ रहा हूँ, अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर है, अच्छे डेवलपमेंट है, और टिकट साइज अच्छे हैं, थोड़ा डेवलपमेंट अच्छा बढ़ रहा है, मिनिमम बजट से स्टार्ट हो जाते हैं और कहीं पे नहीं मिलते, तो दे ऑलवेज इन्वेस्ट एंड वी आर ऑलवेज.